no enough a proper opportunity, how to overcome that, how softwares can be helpful, and how to put a proper direction to your career. So I'll quickly show my PPT so that it can help you understand betterly. Also, if you have a query, you can ask here, and I would love to answer that. So let me just share my screen once. Yes, I hope the screen is visible to everyone. So before I start, I'll just tell you about myself. I'm Shatadru Chaudhary. I'm the Managing Director of Vanaha Education and Innovation Labs. I run a construction company, and I also been working with students from last almost 4 or 5 years. And eventually in this period, came across with more than 10,000 students. Over 1,000 plus sessions I have conducted across the India, including the NITs, including the IITs. Over 300 plus students who have associated with me and helped them to get a job. So I'm myself being a civil engineer. So I'm so happy when I get this opportunity where I get to speak about and direct our students, like how to go into a right path. So once again, thank you so much for having me here. So let's start our session, the importance of software learning in civil engineering, with the hyphen. You can see here, I make it bold, how the knowledge of software can help you to earn the 50 to 60K per month, which is kind of imaginary for the people who are fresher, who are currently studying. What you see into the different portals in Naukri, let's say, or any other job portal, when you see the offerings are very less. And we will find out today why that offering is very less and how we can overcome, and how this dream of getting 50 to 60K can be done right from your college days, even not you have to graduate, how that can be helpful. So let's see here. Before I start, like I said, I started with Hare Krishna. So this is something you always see if you have ever came across a holy book, Bhagavad Gita. This is the first poster I think you may have witnessed. But very few people actually know what is the importance of that. You can see here, there are 5 horses. And I have mentioned here, these 5 horses are the 5 different senses. You can see here, what are the different senses? And this senses, if I consider horse as a sense, then that's been controlled by the reins. That is our mind. That is our mind. Or jo isko control kar raha hai, the charioteer. That is our intellect. Jo hamare intellect, jo hamare control mein hai, jo hamare mind hai. That one, intellect, that's the power of your knowledge, power of your understanding. Aapka sochne ka jo ability hai, kya sahi hai, kya galat hai, that is your intellect, that's the charioteer. Passenger is the soul, that is our insight. And the chariot is the body. Just think about it in this way. Any of these horses, let's say the first horse, which is sight, started going into the right direction, where another one, smell, is going to the left direction. Or together, all these 5 horses are going into different directions, then what will happen? Can you go ahead? No. How to control that? With the reins. And that is your mind. Ability to do that? Your intellect. And Krishna is watching. If anything is not goes as per the plan, then the passenger will get discomfort. Because the chariot will go through a different ups and downs. Similarly, like this was described in our Vedic scriptures. Similarly, if you witness this with, or if you compare this with your career, kind of same. The senses are nothing but your skill sets. Having the skill set on the right direction, controlling with your intellectual power, with your mind, can lead you to the success, can lead you to the goal. And thanks to the Britishers, we have forgot all our Vedic system, Vedic scriptures. We don't follow anything. We have a modern things, I don't know what we call, but we have a modern system completely ignoring the old holy thing, which has the science behind it.
situation as the way it's supposed to be. Situation today is even worse than earlier. If you would have done this 6 months before, I would have told you something. But today's situation even worse. Now, in this situation, if you're a final year student, then you are the person who's be worried. Because there's not enough job. Existing people who are working in the companies, they are losing out their jobs. And you being a fresher, not being offered the job. Offer letter are also being taken off. There are many examples out there. I'm working in the industry. I know this. Many offer letters are just taken off. Then what you shall do? Do you have the right direction? Do you know where to reach out or how to reach out? Today we will be discussing through this how we can reach out to this and how the software, which will be one of these reins, one of these horses, can be used with your intellect, with the power of mind, so that the body and the soul get the proper comfort and goes into a proper direction. So let's talk about some of the problems here. What understanding of mine after working in the industry for so many years, what I am getting here. India is currently having 70 million plus students. Can you imagine 70 million students? And we don't have enough job. We don't have. Why? People are like textbook genius. Everyone knows theory. Everyone knows what is the theory, what is the concept. Because college professors are doing great at that part. What about the practical? What I learned, do I know that how to utilize it? If you're a civil engineering student, you will learn bending moment shear force. But do you know where is the column? If you can see column over here, where the bending moment shear force are actually working. Many students who get E grade, O grade, I ask them, come on, let's come with me, work with me. If you're a fresher, let's come with me, work together. The first thing student expect, this is, you can connect with me here probably. If any student is here, though those students are listening here. Whenever we go to, jab bhi hum log kabhi koi company ki mein jana hota hai na, hum log aise sochte hain. We think in the first way, bhai kahi naukri mil jaye, wahan pe jaake kaam seekh lenge, uske baad career shorted hai. Bhai tumhe koi kyun kaam sikhaye? Why someone should teach you? Tum 4 saal college mein padhte ho, you pay the fees. Now when you go to your company, what do you expect? You expect that someone will be there, will be teaching you and you paying you the salary. Ye possible thodi hai. अब कुछ कंपनी करते भी हैं. मैं अपना एग्जांपल देता हूँ. वी हैव सीन सो मेनी केसेस ऑफ लाइक दिस. वी रिक्रूटेड सम पीपल फॉर 6 मंथ डाउन द लाइन देयर इज अ बिग प्रोजेक्ट. उसके पास थियोरेटिकल नॉलेज बहुत अच्छा है बिकॉज कॉलेजेस आर डूइंग रियली ग्रेट अबाउट दैट. बट उसके पास प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं था जो मुझे चाहिए था. व्हाट कंपनी लुक्स फॉर? मैं क्यों रिक्रूट करूँ किसी को? आप अगर कंपनी खोलते हो तो क्यों रिक्रूट करोगे? वेरी सिंपल थिंग है. आपका जो एक्स अमाउंट ऑफ मनी आप अर्न करते हो उसको वाई अमाउंट पे लेके जाना चाहते हो. आज 100 रुपया कर रहे हो, दो बंदे रिक्रूट करूंगा तो उसको लेके मैं 100 पे जाऊँ, 1000 पे जाऊंगा. दैट वॉज अ कॉन्सेप्ट, इजंट इट? बट अगर तुम्हें बुला के मुझे सिखाना है तब तो मुश्किल है. दूसरा चीज, मान लो मैं तुम्हें सिखा रहा हूँ, 6 महीने बाद जो हमारे साथ होता है, 6 मंथ डाउन द लाइन, वॉट विल हैपन? तुम्हारे पास थियोरिटिकल नॉलेज ऑलरेडी था, उसके बाद प्रैक्टिकल नॉलेज भी आ गया. सो व्हाट यू विल बी डिमांडिंग फ्रॉम मी कि सर सैलरी हाइक करो. आई मे नॉट डू दैट. ऑन दैट टाइम यू विल बी हैविंग अ बेटर अपॉर्चुनिटी, विल बी एंडेड अप इनटू अदर कंपनी. देन थिंक अबाउट मी हु हैज रिक्रूटेड यू एट द फ्रेशर लेवल. हमारा क्या होगा? सो व्हाट इज द कंसीक्वेंसेस? व्हाट इज द कंसीक्वेंसेस? यू गो टू एनी ऑफ द पोर्टल, इफ यू आर सिविल इंजीनियर, गो टू एनी ऑफ द पोर्टल, जॉब पोर्टल, you will be seeing they are asking for 1 year experience. Ab ek fresher 1 year experience kahan se leke aayega? Possible hai? Nahi hai. To karna kya hai? And this not only affecting student, this is affecting this. You can see here, I have mentioned 70% unhappy recruitment. Yahan pe companies ro rahe hain. Bhai recruitment nahi hai, recruitment nahi, recruitment. We don't have a proper recruitment. What to do? On the other hand, the lack of practical skills creating the low employability. Usse bhi khatarnak data dikhata hoon. Many of the students today, if I ask here, just ask yourself, you don't have to answer me. You have to ask yourself, why you are doing civil engineering? 90% answer ye aayega, papa ne bola tha. Ya relationship mein koi hai jo bola tha ki civil engineering kar lo, life shorted hai. 90% of the cases will be that. Some people will be there who will be like, okay, really I want to do something. Aur aadhe logo ka hoga, khud ka business hoga, isliye wo civil engineering kar rahe hain. What they look for? This certificate or degree. Very few people actually come here to learn. That's missing.
Learn what? Learn what? What I'm learning? What I'm seeing into my textbook? There are, let's say, 40 subjects. Really happens or not? You cannot figure out that. And that, this is the number. You know what is this? 8,000? This is the 8,000 is what? 8,000 is nothing but the salary offered to a fresher civil engineer. I am not telling it. Go Google it. There are many sources which is claiming this. 8,000 rupees. और ये एक आईटी स्टूडेंट का इंडिया में स्टार्टिंग पैकेज होता है. नॉर्मल कॉलेज से बोल रहा हूं, अगर बहुत खराब स्टूडेंट हो तब 19,000 to 25,000. इतना डिफरेंसेस. अच्छा चलो, ये तो आईटी इंजीनियर, इसको छोड़ देते हैं, यहां पे आ जाते हैं. क्या लिखा है? मेसन्स. एक मेसन जो कंस्ट्रक्शन साइट में एक मेसन काम करता है ना, उसको डेली का 500 मिलता है अलग, बाकी जो है वो एक्स्ट्रा 500. तो 30 दिन का कितना हो गया? 15,000. और यहां पे तुम्हें कितना ऑफर किया जा रहा है? 8,000. क्यों? तुम्हारा भी तो नंबर बहुत अच्छा है, तुमने 10th 12th पे बहुत अच्छा मार्क्स लाया था, इसलिए इंजीनियरिंग किए हो, इंजीनियरिंग में बहुत अच्छा सीख रहे हो, काम कर रहे हो, तुम्हारे पास सारे नॉलेज है जो बाकी सबके पास है, रदर एक्स्ट्रा नॉलेज है. स्टिल दिस इज द नंबर, इट्स अ हॉरिबल फिगर. एंड दिस इज आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट ओनली हियर, दिस फैक्ट इज ट्रू फॉर इवन द टायर वन कॉलेजेस. I will not take the name, but there was a college, Tier 1 college, where M.Tech second year students, M.Tech second year students from the Tier 1 college, been offered 2.4 lakhs per annum when they're going to a core construction. When they're going to something else, or teaching or somewhere after doing M.Tech, they have been offered even 14 lakhs. But when they're going to work in construction, in their core domain, then they're showing this horrific figure, 8,000. Ka. Ya 10,000, 12,000, 14,000. Kya hota hai abhi isme? Kuch nahi hota hai usme. To aisa situation jo create hai, hai kyu? Matlab why this problem is all there? Agar isko thoda sa discuss karenge to hame ye pata chal raha hai ki construction is complex, challenging. Theoretical knowledge is not enough. Practical blend is there. Haan, main ye nahi bol raha hu ki theory bhul jao, sirf practical ko. Tab ja ke fir se zero ban jaoge. There should be a blend. Thoda practical, थोड़ा थियरी, मिक्सचर चाहिए वहां पे, थोड़ा सा मिक्सचर चाहिए, एड ऑन होना चाहिए. सबसे बड़ी बात है, ओनर्स डोंट हैव एक्सपर्टाइज. कंस्ट्रक्शन ओनर ऐसा नहीं है कि मैंडेटरी उनके पास बहुत ज्यादा कंस्ट्रक्शन का एक्सपर्टाइज है, नहीं, इसलिए वो अपने हायर कर रहे हैं. उसके पास होता तो तुम्हें नहीं करते शायद, या फिर बड़े प्रोजेक्ट है तब तुम्हें हायर कर रहे हैं. मगर तुम भी अगर वहां पे बोलोगे भाई मुझे सिखाओ, पहले एक साल सिखाओ, तो वो बोलेगा भाई नहीं चाहिए. सिखाने का काम यहाँ पे नहीं होता है, यहाँ पे सीधा इतना काम होता है, ज्वाइन करो कंपनी के मनी मेकिंग प्रोसेस में, पार्टिसिपेट करो. कंपनी 10,000 कमा रही थी अभी, राइट नाउ आई वांट टू मेक इट विद 20,000 विद द हेल्प ऑफ योर्स. इफ यू कैन देन फाइन, इफ नॉट टाटा बाय बाय. दिस इज द फैक्ट, दिस इज अ क्रूएल रियलिटी. गवर्नमेंट जॉब मिल गया तो चलो ठीक है, मैं मान लिया 10% को गवर्नमेंट जॉब मिल जाएगा, 10% मास्टर्स करके एकेडमियंस बन जाएंगे, बाकी क्या करोगे? स्ट्रीम चेंज कर लोगे? मैक्सिमम इंजीनियर, सिविल इंजीनियर इंडिया में वही करते हैं स्ट्रीम चेंज, बिकॉज दे आर डायरेक्शनलेस. वो जो पहले वाला फोटो दिखाया, माइंड इज गोइंग समवेयर, स्मेल इज गोइंग समवेयर, एवरीथिंग, एवरी सेंसेस इज गोइंग इन अ डिफरेंट वे. इफ दे एंड दैट्स द रीजन वी डोंट नो वेयर टू गो. अपने आप से पूछो, अपने आप से कभी पूछना, डू यू इवन नो हाउ मेनी कंपनीज आर देयर व्हिच इज रिक्रूटिंग फॉर सिविल इंजीनियरिंग? आई हैव डन दिस एक्सपेरिमेंट इन 100+ कॉलेजेस. I asked students, over 5,000 students maybe, I have done this experiment. Only 5% can tell me 5 different names. Let's say L&T, Gammon, DLF, some names. That happens. They don't even know people. Even when I was in college, I don't used to know which are the companies which recruit. दिमाग में ये चलता है, कोई भी आके recruit कर ले. Experience matter कर रहा है यहाँ पे. Experience आ जाएगा, I will manage it. यही चीज अगर आप खुद को पूछोगे ना, अपने ब्रदर या सिस्टर के लिए या फिर किसी के लिए, कि इफ आई एम परस्यूइंग आईटी देन व्हाट शुड बी माय ड्रीम कंपनी, योर नेम्स विल बी स्टार्टेड फ्रॉम दिस, गूगल, फेसबुक, माइक्रोसॉफ्ट. मतलब यहां पे शुरू करोगे यूएस, वहां पे शुरू करोगे एकदम, मतलब इंडियन कंपनी से, और चार नाम बोल खत्म हो जाओगे. यहां पे इन द वर्स्ट केस यू विल बी कमिंग टू टेक महिंद्रा, उसके बाद तो नॉर्मल आईटी कंपनीज है, स्टार्टअप्स है एंड ऑल. ये डिफरेंसेस है, ये इंडस्ट्री इतना, मतलब India is growing like anything. And right now, after this COVID situation and the dispute with our neighbor country, India can be the next big hub.
आप गूगल में जाके चेक करो, विकिपीडिया में जाके चेक करो, व्हाट आर द नेक्स्ट टॉलेस्ट स्ट्रक्चर्स और नेक्स्ट बिग स्ट्रक्चर्स इज हैपनिंग, ऑल हैपनिंग इन एशिया, आपके कंट्री के आसपास में काम हो रहा है, यहाँ पे सारे इनोवेशन हो रहे हैं। आप वीडियो देखे होंगे, यहाँ पे इंडिया में 2018 में एक 6 रेलवे ट्रैक्स को उन्होंने महाराष्ट्र में उठा के फिर उसको इंस्टॉल कर दिया, नीचे अंडरग्राउंड पास कर दिया, दैट इज इन 6 आवर्स, दैट इज हैपनिंग इन इंडिया। और हम कहाँ पे हैं फिर, हम जो पढ़ रहे, हमें जो बोला गया था कि सिविल इंजीनियरिंग कोर है, कोर में कभी जॉब का परेशानी नहीं होता है, तो कहाँ है, नहीं दिख रहा है, बहुत सारे लोगों को नहीं दिख रहा है कहाँ पे जॉब है, पीपल आर कंफ्यूज, पैसे इधर उधर इधर उधर, कोई ये सीख रहा है, कोई वो सीख रहा है, कोई ये सीख रहा है, डायरेक्शनलेसली सब कुछ काम कर रहे हैं, उसके बाद 10,000 सर्टिफिकेट जमा हो रहा है, 10,000 मार्क्स आ रहे हैं, उसके बाद क्या, नो आइडिया, नो आइडिया, डायरेक्शन मिसिंग। ये देख रहे हो पिरामिड्स ऑफ इजिप्ट, द आईफिल टावर 1889 में बना था और ये 3000 BC में बना था, बिफोर क्राइस्ट, एंड दिस वन बीन डन ऑन 1889। आंख बंद करके पेरिस सोचोगे तो आंख में ये आता है, आईफिल टावर इन ह्यूमन क्रिएशन, बुर्ज खलीफा ह्यूमन क्रिएशन, 828 मीटर टॉल, ह्यूमन क्रिएशन है। अब बुर्ज खलीफा थोड़ा साइड रखते हैं, ये जो दोनों है ना, पिरामिड्स ऑफ इजिप्ट, आईफिल टावर, ताजमहल, है ना, बड़े बड़े कंस्ट्रक्शन, इजंट इट अ बिग कंस्ट्रक्शन, इजंट इट समथिंग अमेजिंग, इजंट इट समथिंग लैंडमार्केबल। तब कोई सिविल इंजीनियर था वहां पे? नहीं था। कुछ कोर्सेस होते थे? नहीं होते थे, तब भी तो वो सक्सेस ला रहे थे, तो तुम आज क्यों पढ़ रहे हो अगर बिना सिविल इंजीनियरिंग की डिग्री के ये बन सकता है? और लोकल में काम करने जाओ तो देखो, एक अपने एरिया में देखना, घर बन रहा है, किसी को जाके पूछना, लोग इंजीनियर के पास नहीं जाते हैं, पीपल यूजुअली गो टू अ एक्सपीरियंस्ड मेसन, और जो पॉपुलर मिस्त्री होता है अपने एरिया के, उसके पास पहुंचते हैं, भाई घर बनाना है, ये प्लान बना के दो और करो, तो वो कर लेता है घर। तो मतलब बड़े प्रोजेक्ट के लिए भी तुम्हें नहीं बुला रहे, छोटे प्रोजेक्ट के लिए भी तुम्हें नहीं बुला रहे, सो व्हाई यू आर स्टडिंग हियर? तो हम लोगों का गोल क्या है? हम लोगों का गोल ये है, आज के टाइम पे हम इंजीनियरिंग इसलिए कर रहे हैं, वी हैव टू सेव टाइम, वी हैव टू सेव कॉस्ट, हमें टाइम बचाना है, कॉस्ट ऑप्टिमाइज करना है, और स्ट्रक्चर को सेफ बनाना है एट ए टाइम, तीनों चीज। 2011 में चाइना ने एक वंडर किया, क्या वंडर किया चाइना ने, ये किया, 30 फ्लोर बिल्डिंग उन्होंने 15 दिनों में बना दिया, 15 डेज में, कैन यू इमेजिन दिस, 15 डेज में 30 फ्लोर बना दिया। फिर मोहाली टावर बना पंजाब में, सम 10 फ्लोर और 12 फ्लोर इन 48 आवर्स। उसके बाद फिर इंडिया में चाइना वापस किया, चाइना वॉज डन अराउंड 57 फ्लोर इन 19 डेज, 9.0 मैग्नीट्यूड अर्थक्वेक रेजिस्टेंस स्ट्रक्चर, फास्ट कंस्ट्रक्शन हो रहे हैं, और फास्ट कंस्ट्रक्शन पेन एंड पेपर में हो नहीं सकते हैं, क्योंकि जब तक तुम कैलकुलेट करोगे तब तक वहां पे घर बन चुका होगा। आज का जो मॉडर्न कंस्ट्रक्शन है, तुम्हें वो समझना होगा कि मॉडर्न कंस्ट्रक्शन है क्या, कहां पे है, क्या उसमें काम है। ये देख रहे हो रैपिड ग्रोथ 1870 से, मैं यहां पे 2010 तक एक दिया हूं चार्ट, ये बिल्ड जो रेड लाइन है बिल्डिंग का लाइन है, दिस इज अ ब्लाइंड फॉर द बिल्डिंग्स, एंड सी द ग्रोथ हियर, and today every other structure is more than 500, यहाँ पे है, इसके साथ तुम्हें कंपीट करना है, इसके साथ तुम्हें कंपीट करना है, इसके जैसा तुम्हारे पास नॉलेज होना चाहिए। जब तुम इस तरीके से सोचो, when you go for a mobile purchasing, what you do, you look for the latest features, quad camera है कि नहीं, 64 megapixel camera है कि नहीं, snapdragon processor है कि नहीं, ये सब देखते हो ना तुम। तो when we recruit an engineer, when we recruit an engineer, we also see the same thing. हम भी वही देखते हैं, तुम्हारे पास लेटेस्ट फीचर्स क्या है। When we are graduating, on that time we have seen, we learned AutoCAD, we learned StatPro, we learned different softwares out there. Now what about you? You also learned AutoCAD, StatPro, and the same thing. Then what is the difference you learning on right now and I was learning in few years ago, or उससे पहले भी जो इंजीनियर थे जो आज काम करे वो कुछ और साल पहले सीखे थे? व्हाट इज द डिफरेंस इन बिटवीन इन दिस थ्री पीपल? कुछ तो डिफरेंसेस होना चाहिए यहाँ पे, तभी ना जाके स्किल सेट आगे। आज जाके मैं तुम्हें बोलूंगा भाई N95 जो नोकिया वाला फोन आता था या नोकिया 1100, उसको खरीदो 11,000 रुपया में, खरीदोगे? बोलोगे नहीं सर चाहिए नहीं। तो इंडस्ट्री में भी वही है, सिर्फ मार्क्स
क्लासेस थियरी चाहिए, उसको इग्नोर करके आगे नहीं बढ़ सकते हो, मगर सिर्फ वो नॉट इनफ. मतलब लाइक सिर्फ कॉलिंग फैसिलिटी इन द मोबाइल इज नॉट इनफ टुडे, सिमिलरली ओनली लर्निंग ऑफ द कॉन्सेप्ट इज नॉट इनफ टुडे. आगे स्किल सेट बढ़ाना है. और ये इंडस्ट्री में प्रॉब्लम ये है कि तुम जाके मतलब मन किया घर बना लिया, ऐसा हो नहीं सकता है. दैट इज वेरी कॉस्टली, यू हैव टू बी वेरी रिच फॉर दैट. जो सीख रहे हो उसका प्रैक्टिकल देख रहे हो, फिजिकली पॉसिबल नहीं है. सो जम्प्ड इनटू द सॉफ्टवेयर. आज अगर मैं तुम्हें ये चार्ट दिखाता हूं, ये ऑटोकैड का ऑटोडेस्क का चार्ट है. इंडस्ट्री यहां पे काम कर रहा है, ये इंडस्ट्री कहां पे काम कर रहा है देखो. हैंड ड्रॉइंग्स, इंजीनियरिंग ड्रॉइंग, ड्राफ्टर लेके जब करते थे, कब कर रहे थे, 1950s के टाइम से चल रहा है. कैट कब इंट्रोड्यूस्ड हुआ, 1970s में. और आज बीम, फोटोग्रामेट्री, जेनरेटिव डिजाइन, रोबोटिक कंस्ट्रक्शन, आईओटी पे है. 2020 में आईओटी में है, इंटरनेट ऑफ थिंग्स में. अपने आप से पूछो ये क्वेश्चन, तुम इस चार्ट के कहां पे हो, वेयर आर यू एग्जैक्टली. दिस इज कॉल्ड द स्किल्स. आर यू इन द राइट सेट्स ऑफ स्किल्स, वेयर इज योर लोकेशन हियर, तुम कहां पे हो. और ये डायरेक्शन होना चाहिए हमारा, तभी जाके. अगर सोचो तुम सतना रेलवे स्टेशन में पहुंचे हो और तुम्हें पता ही नहीं है तुम्हें जाना कहां पे है, जा पाओगे कहीं पे, भटकोगे, यू बी रोमिंग अराउंड इन द सिटी. बट इफ यू नो वेयर टू गो, देन यू कैन प्लान फॉर इट. अच्छा चलो यहां से कैब लेते हैं, फिर यहां से नेक्स्ट स्टॉपेज यहां पे, फिर आगे जाते हैं, फिर जाके मेरा डेस्टिनेशन पहुंचेगा. दिस इज द डेस्टिनेशन पॉइंट. यू सी योर सेल्फ वेयर यू आर, कहां पे हो तुम. इट इज इंपॉर्टेंट नोइंग योर सेल्फ, अंडरस्टैंडिंग माई सेल्फ, वॉट द स्किल्स आई एम हैविंग. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट हियर. तो यहां पे ये एक टेक्नोलॉजी कंपाउंडिंग मैं तुम्हें यहां पे दिखाया. देयर आर मेनी थिंग्स, मेनी अदर वे जो मैं आगे जाके डिस्कस करूंगा. एक एक चीज यहां पे बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत वाइटल है, जो तुम्हारे पास होना चाहिए, तुम्हारे पास होना चाहिए. आज बीम इतना क्यों बोल रहा हूं, BIM, when I was launched the course as a course in India, it was in 2016. तब इतना ज्यादा लोगों को पता नहीं था. आज हाई एंड हाइप में है, तो बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस आ रहा है कि भाई करो. And I have pitched this BIM teaching to different colleges before also. Demand, market में कोई ज्यादा सिखा नहीं रहा है. So I can charge whatever I want. So apart from training, I am doing this. Apart from construction, I am doing this also. जब मार्केट में डिमांड ज्यादा है और सप्लाई कम है, देन यू कैन चार्ज. दिस इज हैपनिंग, यू हैव सीन मी दैट, लाइक विशुतोष सर टोल्ड मी, आई हैव डन 1,000+ ट्रेनिंग प्रोग्राम, एक्चुअली मोर देन दैट. इन अ शॉर्ट पीरियड ऑफ 4 years, आई हैव विजिटेड ऑलमोस्ट लाइक 150 कॉलेजेस टू 200 कॉलेजेस इन जस्ट ड्यूरिंग दिस पीरियड. एक साल में करीबन मैं 50-60 कॉलेजेस में पहुंच जाता हूँ. आई यूजुअली रीच टू 50-60 कॉलेजेस. Why they call me? And I am here just because of the Vishitosh sir requested me and Harsh requested me. I know them personally. इसीलिए मैं यहाँ पे हूँ. नहीं तो I don't do free seminars, free webinars. I charge for that. Just because of sir told me and because sir, I respect him so much. So I cannot say no. I said like whatever for you, whatever, anything for you. I'm coming up. But what I was telling here important is, you can charge, and that is also extra money, and that you can do from this engineering skills. But tumhare paas wo knowledge hona chahiye jo baaki logo ke paas nahi hai, jaise how the sales happen for a particular device. How the sales happen for a particular device, you might have seen. Latest mobile will have a latest things available, latest features available. So you must think of how to add those things, and tum aur kahin se nahi la sakte ho. इंडिया में 10,000 इंजीनियरिंग कॉलेज है, 10,000 इंजीनियरिंग कॉलेजेस आर देयर. अगर 100 स्टूडेंट एवरेज में मान लो ग्रेजुएट होते हैं, एक एक कॉलेज से ग्रेजुएट होते हैं, तो कितना हो गया. नाउ दिस मेनी स्टूडेंट्स आर ग्रेजुएटिंग इन वन पर्टिकुलर ईयर, और सबने ICT का रूल से ही बुक पढ़ा है, तो डिफरेंसेस नहीं है. सबको पता है ऑटोकैड करना है, स्टैट प्रो करना है, यहां पे है कैड. सालों से मतलब परंपरा की तरह चल रहा है ऑटोकैड स्टैट प्रो. रिज्यूम ही आता है, एक पोस्ट के लिए रिज्यूम ही आता है हमारे कंपनी में. हम लोग देखते हैं सेम AutoCAD Stat Pro, AutoCAD Stat
ये पॉसिबल है क्या एक रिक्रूटमेंट के लिए मैं 1000 लोगों को फोन करूं और उसको फिर पूछूं भाई क्या एक्स्ट्रा है? तो किस कैसे रिक्रूट करते हैं, देखते हैं उसके पास क्या सॉफ्टवेयर नॉलेज है, क्या अदर नॉलेजेस है जो मेरे पास नहीं है, या फिर कुछ एड ऑन है जिसको मैं काम कर सकता हूं, मेरे कंपनी में यूज होता है कि नहीं। तो आपको पहले ये सोचना होगा जो थियोरी आप पढ़ रहे हो अपने क्लास में, जो भी थियोरी पढ़ रहे हो, जो भी वॉट एवर इट इज, इट कैन बी सॉइल टेक्नोलॉजी, इट कैन बी फाउंडेशन, इट कैन बी स्ट्रक्चर, इट कैन बी मोमेंट, इट कैन बी strength of materials, it can be pre-stressed concrete, it can be construction project management, it can be the quantity certificate, matlab estimation and costing, whatever you were studying, you should know how to do it manually, how to do it automatically with the automation, and that can be possible through software. Because software will help you. Why software is important today? For a very simple reason. Like I mentioned, a company wants the money in a faster process. If I have to finish the work faster, then that's the only solution that pen and paper cannot be done. Human errors can be there. There are a lot of mistakes can be there. And more importantly, it's time taking, time consuming. Understand this. Today, when we talk about this, जब मैं इतना कुछ बोल रहा हूँ, तो मैं एक छोटा सा, just एक line लिखा है मैंने. Can robots write a symphony? मतलब क्या एक robot धुन बना सकता है? मतलब हम लोग देखते हैं ना, बहुत सारे सारे सिंगर्स होते हैं जो म्यूजिक कंपोजर होते हैं, वो धुन बनाते हैं. यहां पे ये पूछा जा रहा है, कैन रोबोट राइट अ सिम्फनी? कैन रोबोट टर्न अ कैनवस इनटू अ ब्यूटीफुल मास्टरपीस, मतलब एक बहुत अच्छा सा पेंटिंग लाइक मोनालिसा? कैन इट बी डन विद द रोबोट विदाउट ह्यूमन बीइंग देयर? कुछ साल पहले आंसर था नो. आज हम लोग उस जमाने पे है जहां पे हमारे पेरेंट्स जब उनके यंग एज में थे, जब कंप्यूटर लॉन्च हुआ था, हम उस जमाने पे हैं जहां पे रोबोट लॉन्च हुआ है. अंडरस्टैंड दिस, ये उसी तरीके का है कंप्यूटर उस टाइम पे. आज देखो, कंप्यूटर के बिना सोच नहीं सकते. टुडे यू आर नॉट एबल टू थिंक विदाउट रोबोट, विदाउट द एआई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. आप सोच के देखो, आप जब यूट्यूब स्क्रॉल करते हो, आपको यूट्यूब में जो आपका सर्च होता है उसी टाइप का वीडियो दिखता है. आप जब कोई शॉपिंग पोर्टल में जैसे Amazon और Flipkart में जाके सर्च करते हो, तो वही रेफरेंस का एड जो होता है आप फेसबुक पे देख पाते हो, बिकॉज दे आर स्टडिंग योर डेटा एंड गिविंग यू व्हाट यू वांट. ये ह्यूमन पॉसिबल, ह्यूमन इंटेलिजेंस है, हाँ ह्यूमन इंटेलिजेंस देयर, बट 80% ऑफ द मार्केट इज टेकन केयर बाय द एआई एंड 20% इज बाय द एचआई, द ह्यूमन इंटेलिजेंस. अब मुश्किल ये है कि जो 80% लोग एआई के ऊपर डिपेंडेंट, एआई के ऊपर में मतलब एआई का काम करते थे, दे विल बी जॉबलेस. और इस कोविड के बाद तो डेफिनेटली जॉबलेस, हजार हजार एम्प्लॉय मतलब अनएम्प्लॉयड हो रहे हैं. सब हमारे पास फोन कर रहे हैं कि स्टार्टअप करना है, ये करना है, वो करना है, कैसे करें? आप वो 80% स्ट्रगलिंग में रहना चाहते हो कि 20% एचआई जो रोबोट को कंट्रोल करता है उसमें रहना चाहते हो? रहना चाहते हो इस साइड में तो कोडिंग सीखो. सिविल इंजीनियर हो तब भी कोडिंग सीखना है. सिविल इंजीनियर है तो रोबोट को समझना है. सिविल इंजीनियर हो तो सॉफ्टवेयर को समझना है. सॉफ्टवेयर तो मतलब फर्स्ट लेवल है, और मैं बोल रहा हूँ थर्ड फोर्थ लेवल पे, हाईएस्ट लेवल पे. बिकॉज दिस इज वन, कैन अ रोबोट राइट सिम्फनी, यू कैन सी हियर, दिस इज कॉल्ड क्रिस विल्सन. 30 ईयर्स मतलब जो म्यूजिक है उसने काम करके यहाँ पे वो बना दिया था. अगेन आई एम नॉट टेलिंग, दिस इज फ्रॉम ऑटोडेस्क. कैन रोबोट टर्न अ कैनवस इनटू अ ब्यूटीफुल मास्टरपीस? डू यू सी इट? Tapinder Van Armor, a technology artist and software engineer, has built a robot that can print art. सोच सकते हो? तो इसका मतलब हाथ से भी कर, अब वो जो artistic value था, हाँ, अब ये चीज robot नहीं can convert कर सकता, वो है thinking, human thinking. वो में वहां पे add on हो जाएगा, मगर वो कितना? 20%. तो जरूरी है आप 20% में रहो और उसको कंट्रोल करो. देखो यहाँ पे एक टेक्नोलॉजी आर्टिस्ट एंड सॉफ्टवेयर इंजीनियर, टेक्नोलॉजी आर्टिस्ट एंड सॉफ्टवेयर इंजीनियर हु डिड दिस. तो अगर ये इंडस्ट्री में हो रहा है, तो तुम्हें नहीं लगता है कि रोबोट्स कैन रिप्लेस द ह्यूमंस इन कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री टू? एंड दिस इज हैपनिंग टुडे, दिस इज हैपनिंग टुडे. एवरीवन इज बिहाइंड कॉस्ट कटिंग आफ्टर द कोविड, तो फॉर श्योर कॉस्ट कटिंग मेजरमेंट ले रहे हैं. So, तुम्हारे पास जो स्किल सेट्स है उसको करेंट सिचुएशन के साथ मैच करना है. तो सॉल्यूशन क्या है? अभी तो इतना प्रॉब्लम डिस्कस किया, सॉल्यूशन क्या है? प्रॉब्लम तो समझ में आया होगा अभी तक, सॉल्यूशन क्या है?
तीन सिंपल सॉल्यूशन है मेरे पास, मेरे अंडरस्टैंडिंग में. द वे आई एम हेल्पिंग स्टूडेंट, आई एम करेंटली एसोसिएटिंग विद सम 133 स्टूडेंट ड्यूरिंग दिस लॉकडाउन पीरियड, जो उनको मैं पर्सनली गाइडेंस दे रहा हूँ. फॉर देम माई टारगेट इज वेरी सिंपल, दे हैव टू अर्न 50-60K पर मंथ एंड दैट राइट फ्रॉम देयर कॉलेज डेज. सम स्टूडेंट्स आर इवन फ्रॉम सेकेंड ईयर. वॉट आई एम सजेस्टिंग देम, वेरी सिंपल थिंग. वन, स्किल डेवलपमेंट एज पर इंडस्ट्री रिक्वायरमेंट्स. टू, थियोरिटिकल नॉलेज कॉलेज पढ़ाएगा, पैरेलली लर्निंग सीखो, जो प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग है वो सीखो. कोई भी काम करोगे उसका प्रोजेक्ट आउटकम होना चाहिए, मतलब एक रियल टाइम होना चाहिए. थर्ड, हाउ टू बी गेटिंग इनटू द इंडस्ट्री, सेटिंग अप अ बिजनेस, और लर्न द टिप्स एंड ट्रिक्स टू गेटिंग अहेड ऑफ योर पीयर्स विद द स्किल्स व्हाट यू आर हैविंग. जब सारे लोग तुम्हारे कॉलेज में ऑटो कैड सब पिच करेंगे, तुम तब आके बोलोगे भाई मेरे पास जो स्ट्रक्चर है वो नेवी श्योर की आर्की कैड में है, और दिस कैन इंप्लीमेंट BIM और द बिल्डिंग इंफॉर्मेशन मॉडलिंग. तुम अहेड हो गए इंटरव्यूअर. और पता है क्या, रिज्यूमे में अगर अच्छा काम दिख जाए ना, तो इंटरव्यूअर कोई क्वेश्चन नहीं पूछता है कि इसका वैल्यू बोलो, उसका वैल्यू बोलो, तेजगाइज इक्वेशन बोलो, ये सब कोई कुछ नहीं बोलता है. दे आस्क यू वेरी सिंपल थिंग, ओ यू हैव डन सो मेनी थिंग्स, टेल मी अबाउट योर प्रोजेक्ट्स, दे आर इंटरेस्टेड टू हियर योर प्रोजेक्ट्स, रेस्ट ऑफ द थिंग्स इज नॉट इंपॉर्टेंट. वन इज योर ह्यूमन वैल्यू, ह्यूमन एथिक्स. सेकेंड, हाउ यू आर बीइंग अ पर्सन, वेदर यू हैव अ लीडरशिप स्किल्स. सेकेंड, व्हाट इज मोर इंपॉर्टेंट, that is what the skills or what the projects you have done. That's why your syllabus is also having two project, minor project, major project. Jo college ke professor tumhe baar baar bolte hai ki isko dhyan se karo, theek se karo. That is what can lead you to the success, because tumhare paas to koi experience nahi hota hai. इसीलिए वो प्रोजेक्ट तुम्हें हेल्प करता है, देखो मैंने ये प्रोजेक्ट बिल्डअप किया और इसी से मैं काम कर सकता हूं. तो तुम्हारा प्रोजेक्ट ऐसा होना चाहिए जिसका प्रैक्टिकल वैल्यू हो, जो तुम्हें आगे जाके हेल्प करे, तभी जाके फायदा है. अभी यहां पे जो वे आउट है मेरे पास कुछ सजेशन है यहां पे आप लोगों के लिए. वन, डेवलप स्किल्स. फर्स्ट स्टेप इज डेवलप स्किल्स, अंडरस्टैंड व्हाट नीड्स द मोस्ट, स्टार्ट मेकिंग मनी इन द फॉलोइंग वे. व्हाट इंडस्ट्री नीड्स, उसी से आप मनी मेक कर सकते हो. आपका ध्यान सिर्फ एक ही चीज पे होना चाहिए, हाउ टू मेक मनी. अगर मैंने 4 साल यहां पे इंजीनियरिंग करने के लिए कुछ भी एक्स अमाउंट पैसा भी खर्च किया है, थिंक लाइक अ बिजनेसमैन. If I spend X amount of money, I want to get that money back with interest. तो ये पैसा किसका है? तुम्हारा है. जाएगा तो कहाँ जाएगा? तुम्हारे ही घर पे जाएगा. So whatever you have invested, that should be coming out with a 10 times more within 3 years to 5 years. ये important है. Now how it's possible? Why you will look for a job? क्या फर्क पड़ता है कोई job दे रहा है कि नहीं दे रहा है? Start your business. Do freelancing. Share your knowledge like training programs or right after your college. ये बहुत लोगों को पता नहीं है, get licenses. एक होता है LBS, जो licensed for the building surveyor, licensed builder, licensed architect, licensed structural engineers. इसका license आप आपके municipality या पंचायत जहां पे भी हो वहां पे जाके आप ये निकाल सकते हो. और जो बोला ना start your own venture, बहुत इजीली कर सकते हो. जाओ किसी के पास जाके बोलो, आई वांट, जैसे आपने पंचायत में काम निकलता है वहां पे जाके टेंडरिंग भरो. यू आर एन इंजीनियर, डोंट सिट एट होम. हम जब शुरू किए थे एक पहला वाला प्रोजेक्ट था, नेटवर्थ था 95,000, एंड वो प्रोजेक्ट करने में हमें 4 दिन लगा था. मतलब 4 दिन में 95,000 का प्रोजेक्ट, समझ रहे हो? तो महीने का कितना होगा? 8,000-8,000 भूल जाओ, वो तो दूसरे दुनिया का चीज है. फ्रीलांस, जैसे तुम्हें एग्जाम्पल देता हूं, तुम्हें ऑटो कैड आता है, तुम्हें रेविट आता है, आर्की कैड आता है, तुम्हें क्वांटिटी सर्वेइंग करना आता है. देयर आर लॉट्स ऑफ फ्रीलांसिंग वेबसाइट, देयर आर लॉट्स ऑफ फ्रीलांस. तो ये सॉफ्टवेयर जो तुमने सीखा है उसको तुम फ्रीलांसिंग वेबसाइट में जाओ, अपने आप को रजिस्टर करो, फिर वहां से काम लो. ऑल ओवर वर्ल्ड से काम मिलता है वहां पे. एक स्टार्टिंग का जो होता है ना, वो $10 दे सकते हो, $10 पर आवर, $10 एक छोटा सा प्रोजेक्ट के लिए उधर देते हैं, $10 दे देते हैं. जितना प्रोजेक्ट ले पाओगे उतना उतना बेनिफिट. ये जो बोला शेयर योर नॉलेज, एग्जाम्पल मैं खुद हूं, सर को पता है यहां पे. When I go to a college, let's for 2 days. 2 days. I make sure I am earning there to 60 to 1 lakhs. 60 to 1 lakhs. 2 to 3 days जो प्रोग्राम होगा, 60 to 1 lakhs. अब मैं इतना चार्ज कैसे कर पा रहा हूं? बहुत सिंपल तरीका है. मेरे पास वो नॉलेज है. मैंने एमटेक नहीं किया, तब भी मैं एमटेक स्टूडेंट को पढ़ा सकता हूं. I studied all the subjects in the MTech just because of one thing.
because I don't need a degree for right now after my BTech. But right now, because of the demand, there are so many people from the MTech colleges, they're calling me and they're asking me, help my students. Help my students. And because the knowledge what I am having, kiska knowledge hai, software knowledge, kahan se sikha, class, wo jo ekdam college se, mera ek point focus tha, ki sab log ek hi cheez kar rahe hain, mujhe kuch alag karna hai. Just socho, sab log jis bheer mein hain, us bheer mein reh jaoge, to kho jaoge. Sab log jis type, jis line pe, sab log marks la rahe hain. Kya karoge itna marks ka bhai? Class 1 se marks la rahe ho, aaj kitna ho gaya? Char, udhar 12 saal, idhar 4 saal. 16 saal se sirf marks la rahe ho, ab bas karo, ab paisa lao. कैसे आ सकता है? कुछ ऐसा तुम्हारे पास होना चाहिए जो दूसरे के पास नहीं है, जो दूसरे स्टूडेंट के पास नहीं है. क्या तुम्हारे पास इजीली अवेलेबल हो सकता है विदाउट लेस कॉस्ट सॉफ्टवेयर्स? यहाँ पे एक और है, इंस्टीट्यूशन फॉर इंजीनियर्स, ये 1935 से है, ये भी आपको लाइसेंस दे सकता है. सो गो एंड फाइंड आउट व्हाट आर द लाइसेंसेस अवेलेबल. एंड बट ये सभी पॉसिबल है जब तुम्हारे पास ये वाला ऑप्शन है, यू हैव द स्किल्स एंड दैट टू फ्रॉम द सॉफ्टवेयर. थियोरिटिकल है वो तो ठीक है, उसका सॉफ्टवेयर जो एक्सप्लेनेशन है उसको. और क्या कर सकते हो, दिस इज व्हाट ऑलवेज से मैक्सिमम स्टूडेंट क्या होता है ना, गाइडेंस लेस होता है. आज तुम्हें मैं कुछ बताने की कोशिश कर रहा हूं बिकॉज आई एम ट्राइंग टू गिव यू अ गाइडेंस कि तुम यहां पे हो, तुम्हें यहां पे जाना है. एंड देयर यू शुड यूज द करेंसी ऑफ रिलेशनशिप. करेंसी ऑफ रिलेशनशिप मतलब करेंसी समझते हो, करेंसी मतलब पैसा होता है, और मैं बोल रहा हूं करेंसी ऑफ रिलेशनशिप. कभी सोचो अगर तुम्हारे पास एक पैसा नहीं होता है या फिर कुछ भी नहीं है, कैन यू कॉल योर फ्रेंड एंड आस्क हिम, भाई मेरे पास पैसा नहीं है, मेरे पास जो पर्स चोरी हो गया या फिर ये हो गया वो हो गया, कैन यू हेल्प मी आउट? दैट फेलो विल बी कमिंग फॉर यू एंड विल बी हेल्पिंग यू आउट. गेट समवन फॉर यू, गेट अ मेंटोर फॉर यू. हम लोग तो भूल चुके हैं, जैसे बोल रहा था वैदिक सिस्टम तो भूल चुके हैं, ब्रिटिशर्स ने बुला दिया है. गो टू योर टीचर्स. आई नो मेनी ऑफ योर टीचर्स हू आर डूइंग प्रीटी ग्रेट. दे आर सो मच नॉलेज दे आर हैविंग. व्हाट दे एक्सपेक्ट, they expect you need it, you reach out to them. किसी के पास जाने की जरूरत नहीं, आप विचित्र के पास जाओ या राधे सर के पास जाओ, सतीश के पास जाओ, हर्ष के पास जाओ. गो टू देम, टॉक टू देम पर्सनली. जरूरत तुम्हें है, इनको नहीं है. their life is shorted. तुम्हारा जरूरत है, तुम उनके पास जाके बैठ जाओ, सर हेल्प करो. We forget about this गुरु शिष्य परंपरा, but this is most needed thing today. Even that, not I'm just telling about it because this relationship, when you know them, you ask them, sir, how to do it, bata do, to help hoga. They will also refer you words. And this is true example, again me, I can show you, these are the people who's helping me build this company today. Within 2 years, we are currently having, today also we got another registration from Singapore. We have 8 countries associated currently with Vanaha in 2 years. Company own investment mein chal raha hai. हम लोग जो तीन डायरेक्टर्स है, तीन डायरेक्टर्स के इन्वेस्टमेंट में ये चल रहा है. ओन कंपनी किससे हुआ? इन लोगों के वजह से हुआ. दे आर डिफरेंट डिफरेंट फील्ड एक्सपर्ट्स. मैं उनके पास जाता हूं एंड आई आस्क देम, हेल्प मी आउट व्हेनेवर दिस थिंग इज देयर. एंड दे जस्ट ट्रस्ट मी. आई जस्ट सरेंडर माई सेल्फ. सर नहीं पता मेरे को, ये मेरे को हेल्प करो, मेरे को गाइड करो, आगे कैसे जाना है. दे गाइड मी. दैट्स द इंपॉर्टेंस ऑफ हैविंग अ गुरु. दैट्स द इंपॉर्टेंस ऑफ हैविंग अ राइट मेंटर. बहुत जरूरी है फाइंडिंग अ राइट मेंटर हु बीन टू दैट पाथ, जो तुम्हारी तरह उस जगह से गुजरा है, जो वन ऑफ योर, बी लाइक वन ऑफ यू. उस फर्स्ट ईयर में हो, फ्रेश सीखो. सॉफ्टवेयर क्या है? SAP 2000. 2D ड्राफ्टिंग करना है, ऑटोकैड सीखो. उसके साथ क्या चाहिए? बेसिक कम्युनिकेशन. सेकेंड ईयर में पहुंच गए हो, क्या सीखना है? 3D CAD, बिल्डिंग इंफॉर्मेशन मॉडलिंग. किससे करोगे? ARCHICAD, Revit, Navisworks. उसके बाद क्या है? फ्रेम एनालिसिस. किस, जो आप लोग पढ़ते हो बेंडिंग मोमेंट, शियर फोर्स, आप लोग कैलकुलेट करते हो ना बेंडिंग मोमेंट वहां पे आता है, तो फिर मान लो 6 meter का स्पैन है, उसके ऊपर 6 kN लोड आ रहा है. आप लोग जल्दी से कैलकुलेट करते हो WL²/8, वैल्यूएशन आता है कुछ 27 kN. आप सॉफ्टवेयर में करोगे 27 kN गलत होगा, वैल्यू आएगा कुछ 28 point something. क्यों आएगा? बहुत सिंपल सा चीज है भाई, सेल्फ वेट कहां गया? तो ये जो प्रैक्टिकल और थियोरी का जो मिक्सअप, जब कैलकुलेट करना है रियल टाइम प्रोजेक्ट में, तब उसको ध्यान में रखना होता है. तो ये जो एग्जांपल दिया मैंने, ये जो प्रैक्टिकल और रियल का जो डिफरेंसेस है, दैट यू हैव टू अंडरस्टैंड. दैट कैन बी डन ओनली विद द सॉफ्टवेयर्स. एक बीम से अगर मान लो 2 kN छूट गया, 10,000 बीम से कितना छूट जाएगा? तब पूरा स्ट्रक्चर का जो वैल्यू है, तो फिर कितना हो जाएगा, कितना स्ट्रेस में आ जाएगा वो स्ट्रक्चर. फिर सेकेंड ईयर में आ गया, स्टैट प्रो सीखो.
जीआईएस में जाओ, क्यूजीएस में जाओ, कम्युनिकेशन बहुत मस्ट है। थर्ड ईयर में पहुंच गए, स्ट्रक्चर एनालिसिस सीखो, क्या क्या सॉफ्टवेयर है, सैप है, ईटैब्स है, स्टैड है, टिकला है, माइडस है, फाउंडेशन करना है, सेफ है, फाउंडेशन स्टैट फाउंडेशन है, रिमोट सेंसिंग जीआईएस है, क्यूजीएस, आर्कजीएस, लैंड सर्वेइंग, टोटल स्टेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, डीजीपीएस आ गया है मार्केट में, ट्रैफिक एनालिसिस, एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट, ईडी का हाउ टू स्टार्ट अप बिजनेस राइट फ्रॉम योर कॉलेज डेज, कैन बिल्ड प्रोजेक्ट, एंड फिर फाइनल ईयर में हो तो क्वांटिटी सर्वेइंग, एस्टिमेशन कैसे करते हैं, कॉस्टिंग कैसे करते हैं, बिल कैसे बनाते हैं, टेंडर कैसे भरते हैं, तुम्हारा जो एस्टिमेशन एंड कॉस्टिंग सब्जेक्ट है उसका आगे वाला बहुत बड़ा वर्जन है क्वांटिटी, प्रोक्योरमेंट कैसे करते हैं, कैसे प्रिडिक्ट करते हैं कि आज के टाइम पे जाके कल कैसे कितना प्रोक्योरमेंट करें, कितना खरीदना है मटेरियल ताकि लॉस ना हो, कंस्ट्रक्ट देख सकते हो हमारा जो चार्ट है इसमें एवरीथिंग आफ्टर आई एम गोइंग देयर एंड वी आर प्रोवाइडिंग देम इंटर्नशिप। देखो यहाँ पे सब मिला के करीबन 24 वीक्स इंटर्नशिप, मतलब 6 महीना, इसका मतलब थियोरिटिकली भी नॉलेज हो गया और 6 महीने का प्रैक्टिकल नॉलेज लेकर निकल रहे हो। दिस इज व्हाट वना गिव्स विद द एसोसिएशन ऑफ द वना, वी आर गिविंग दिस टू स्टूडेंट्स। मगर ये क्या तुम वना से ही करोगे? नहीं, ऐसा कोई मैंडेटरी नहीं है भाई, कोई जरूरी नहीं है वना से करो, किसी से भी करो, फ्री में करो, मगर करो, गेट अ मेंटर, डू इट, ये प्रोसेस को फॉलो करो, उसके बाद मुझे कॉल करके बताना सर ये काम आ रहा है कि नहीं आ रहा है। मैंने यहाँ पे सारे सॉफ्टवेयर का नाम लेके रखा है, तुम ये यूट्यूब वीडियो बाद में भी देख सकते हो, तब उसको जाके प्लान करके करना। वी आर मेकिंग इट इन अ प्रॉपर प्रोसेस, आपको कहीं दूसरे जगह पे जाना नहीं है, यू जस्ट कम टू अस एंड गेट दिस डन, इस तरीके से हमें जाना है। 6 महीने का इंटर्नशिप प्लस ये टोटल कोर्स मॉड्यूल, 6 महीने का लर्निंग, 1 ईयर डेडिकेटेड ड्यूरिंग योर कॉलेज डेज, यू आर प्रिपेयर्ड फॉर द इंडस्ट्री, नाउ हिट द इंडस्ट्री टू वेज, वन आई विल सपोर्ट यू टू गेट डू द फ्रीलांसिंग राइट फ्रॉम योर कॉलेज, वी विल सपोर्ट यू टू डू द बिजनेस सेटअप इफ यू आर इन अ फाइनल ईयर स्टूडेंट, if you are a final year student, or preparing for the job, because our placement HR team will be dedicated, HR team will be there, will be helping you out. You can see this is currently the students who are working with me. Online classes chal raha hai abhi hamare paas, ek kuch 100 ke upar students registered hai, some student registered from Singapore, UAE and all these places. Dekho ye jo student hai ye second year third year ke students ne banaya hai, second year third year ke student, dekho modern structure, ये इंटीरियर बनाया है यहाँ पे, ये शिवनादर यूनिवर्सिटी का एक लड़का है हरीश, yesterday before he has sent me this, look at this interior, किस में हो सकता है, सॉफ्टवेयर में हो सकता है, आज के जमाने पे सॉफ्टवेयर का काम देखो यहाँ पे, क्लाइंट को जो बनाना है that they can do it right here, उसको perfectly दिख रहा है उसका चेयर कहाँ पे बैठेगा, टेबल कहाँ पे बैठेगा, घर का कैसा होगा, किचन कैसा दिखेगा, आई एम नॉट गिविंग दिम जस्ट लाइन्स। आज मूवी देखने, आप लोग एक मूवी देखने जाते हो तो 10,000 बार ट्रेलर देखते हो उसका, और एक बंदा अपना घर का इंटीरियर एक्सटीरियर कर रहा है, एक बिल्डिंग डिजाइन कर रहा है, दे आर स्पेंडिंग मोर देन लैक्स ऑफ रुपीज एंड दे आर जस्ट गेटिंग लाइन्स, लकीरें, नहीं चलता है भाई आज के जमाने पे, दे वॉन्ट टू सी द रियल वर्चुअल थिंग एंड दिस इज द वर्चुअल थिंग यू लर्न फ्रॉम द डिफरेंट सॉफ्टवेयर। कुछ स्टूडेंट जो ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन किए हो, दे नो दिस ऑलरेडी दैट दे हैव डन दिस। This is teaching me. और मैं वो टीच कर रहा हूँ जो इंडस्ट्री को चाहिए, तो मतलब मेरा जो नॉलेज है वो भी उतना रेडी है जिसमें मैं शेयर नॉलेज कर सकता हूँ एंड आई कैन अर्न फ्रॉम इट, और जो कंस्ट्रक्शन है मुझे अलग से बिजनेस देगा, तो दैट इज अ सेपरेट स्टोरी, दिस इज अ सेपरेट स्टोरी। महीने का 50-60 मैंने लिखा है ना, वो मिनिमम होना चाहिए, मिनिमम, अगर तुम सिविल इंजीनियरिंग किया हो, इफ यू हैव अ राइट डायरेक्शन। मैं इसको इसलिए फोकस कर रहा हूँ, मैं शेयर नहीं करता हूँ, आप लोगों के पास है, टेक इट, लर्न इट फ्रॉम एनीवेयर, लर्न इट फ्रॉम यूट्यूब में if it is possible, do it, but learn it, get success. 8,000-10,000 mein please naukri mat karna, waste hai, pura waste hai, tumhara time, effort, sab kuch waste hai, ye possible hai, just understand this. Iske alawa kya kare hum log, so aap dekh sakte ho ye jo process maine chalu kiya, theek hai, is process mein hum student ko ye sare matlab एक जो चाहिए हम लोग को, जो लग रहा था कि भाई एक स्टूडेंट को ये होना चाहिए, हम लोग उसको लेके जा रहे। एक हमारे जो टीचिंग प्रोग्राम है जो हम लोग टीच करते हैं, या फिर आप जहां से सीखोगे इंडस्ट्री एक्सपर्ट से सीखना, जो इंडस्ट्री में खुद काम करता है, सर्टिफिकेट है तो ठीक है, नहीं तो नहीं, जो काम की हो उसका इंटर्नशिप, जो कोर्स सीखोगे उसका इंटर्नशिप करके देखो, उसके बाद बिजनेस सेटअप का सोचो, फ्रीलांसिंग करो, मतलब जो तुम ट्रेनिंग के लिए पैसा खर्च करोगे 2,000-3,000-4,000-10,000 उसको बिजनेस करके, फ्रीलांसिंग करके ट्राई टू गेट मनी बैक, दैट इज योर एग्जाम, how to get that money back, do it, and jo maine bar bar yahan pe focus kar raha hu, you should have a mentor, and we are giving that also free one to one mentorship, personal mentorship, ek ek baith ke tumhara sunenge tumhara problem, kyunki bahut time se hota hai student bol nahi pata hai usko problem kya hai,
इज लाइक अ कंसल्टेंसी. जो तुम मैंने स्टार्टिंग में सर ने बताया कि आई हैव डन 300 प्लस कंसल्टेंसी, दैट इज बिकॉज ऑफ दिस. आई टॉक टू स्टूडेंट्स, आई विल फिगर आउट योर प्रॉब्लम एंड वी कैन हेल्प यू आउट. एंड इफ नॉट मी, फाइंड समवन हु इज राइट. इवन योर टीचर्स आर राइट पर्सन फॉर दैट. रीच आउट टू देम, रीच आउट टू देम. टुडे बिकॉज ऑफ दिस प्रोबेबली वी हैव जस्ट इन 2 years वी हैव बीन टू दिस नंबर्स. Over 75 plus colleges, I mean, right now, is getting associated in the process. 30 already done. सिर्फ ये नहीं, ये जो companies हैं, ये आज देख रहे हो, NASSCOM, Webly, Government of West Bengal, मैं अभी वहाँ पे उसी office में हूँ, मेरा office है जहाँ पे. They all are coming to us and they are appreciating this. एक 2 years का venture है मेरा सिर्फ, ये वना जो है, एक 2 years का है, 2 years, just 2 years. Art international company है, because we are trying to add value to you. मगर मैं तुम्हें इसके बावजूद बोल रहा हूं, आई एम टेलिंग आफ्टर ऑल दिस, डोंट कम टू मी, डोंट स्पेंड मनी, बट प्लीज हैव अ मेंटोर. लर्न सॉफ्टवेयर बहुत इंपॉर्टेंट है. लर्न सॉफ्टवेयर, ये जो मैंने लिस्ट बार बार तुम्हें दिखाया हूं, मैंने वो लिस्ट को फॉलो करो, उसकी तरह आप लर्न करो. टॉक टू पीपल, टॉक टू सम पीपल, गेट आई मीन टेक देयर हेल्प. जो काम कर रहे हैं उससे ढूंढो कैसे क्या कर सकते हो. Get jobs and do it by yourself. You don't have to worry for job. You don't have to. Job tumhare paas aayega. Kyunki company ko khud ko requirement hai tumhara. Tumhe ye samajhna hoga. Company is having requirement. Users need mobile phones. They go to mobile companies and buy it. Today China jo situation karke rakha hai, tum mobile fake nahi sakte ho. Kaise fakeoge? Tumhe paas technology to chahiye. This is not possible because uske paas buyers hai. Jitna bhi kar lo, kitna usko ignore karoge. Kyunki you need it. Similarly, companies also need you. Understand this. तुम कंपनी में जॉब लेके मतलब तुमको वो कोई ये नहीं कर रहा है, मतलब कोई चैरिटी नहीं कर रहा है, वो तुम्हें पे करता है तुम्हारे सर्विस के लिए वजह से, तो उसको चाहिए तुम्हें. They should come to you for this. But you have to be first prepared for the industry. Understand this. These are the some students. There are many student feedback you can see in our platform. There are many courses. We like I said in detail. You can check into our platform from GIS to this. Advanced training for civil engineering students. Many students are contacting and they are getting this services. All are software based. ये जो बोला अभी सिंगापुर से आज हुआ है मेरे फेसबुक में, जो लोग हो तो you can see it. People register from Singapore for civil engineering program on seismic analysis and structural analysis. We have offering 150 plus courses. There are many of options is there. हमारे वेबसाइट से ब्राउज करके कहीं YouTube पे जाके सीख लो, मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है. मगर मेरे को ये चीज सिर्फ रखो, हम लोग जो कर रहे हैं यहाँ पे वो सक्सेसफुल होना चाहिए. दैट वेबिनार व्हाट टुडे वी हैव डन दैट शुड बी सक्सेसफुल. व्हाट वेबिनार टुडे वी हैव डन दैट शुड बी सक्सेसफुल, नहीं तो कोई फायदा नहीं है. तुम्हारे सर ने जो इतना एफर्ट दिया है, ठीक है, तुम्हारे सर ने जो इतना एफर्ट दे के मेरे को कन्विंस करके कि सर आ जाओ बोल के इतना कुछ किया है, दैट विल बी अ वेस्ट. That will be a complete waste. So all thanks to your professors who've been trying so much for you, who've been trying for a long for you. Vishutosh, Harsh, Radhe sir, Satish sir, whom I met. I'm just telling their name. There are maybe other professors also there. I don't know their names. So these people I have met and interact personally. They're amazing. And the entire civil engineering department as well as your university is very eager to help you out to make sure ki you are getting success in your career. Thank you so much. Thank you so much. If you have a query, you can ask me. Thank you, sir, for your valuable knowledge for all of us. I hope all the participants and the engineers who joined in this program will get the knowledge and will get the information and change their innovative thoughts and by innovative thoughts can change their thinking creative towards creativity. And nowadays as a COVID-19 situation is going on, so here's the all situations as PPP as a civil engineer we always point on a PPP public private partnership, and public private partnership is work on the software's programs, talent shortage or skill demand or workforce mobility. And all of these terms are depends on the technologies, and technologies based on the software programs.
So softwares for in civil engineering, there are various types of softwares and various fields are used as softwares, like CPM, transportations, material technology, building planning, design, drafting. All of the terms are now it's based on the softwares. And thank you so much, Sadhardu sir, for your really give your valuable time and valuable knowledge. And now I would like to invite the for vote of thanks for Shraddha Pandey ma'am. Please give his vote of thanks. Hello. Yeah, you are audible. Okay, thank you, sir. I'm very much thankful to Mr. Sadhardu sir, who is Managing Director of Anaha Education and Innovation Lab Private Limited and AKS University Pro-Chancellor and Chairman, respected Anand Soni sir, and Pro-Vice-Chancellor, respected Harshvardhan Singh Srivastava sir, and Director of Cement Technology Department, respected G.C. Mishra sir, and Dean and Director of Faculty Engineering Department, respected Dr. G.K. Pradhan sir, and entire IT support and Civil Engineering Department for this webinar. Through this webinar, Mr. Sadhardu sir had provided us immense knowledge, information and recent development in civil engineering field. I hope, sir, and our civil engineering department in collaboration would continue further with same spirit. It's very much useful and also helped me out to get many innovative thoughts, which made me to think in a creative way. Thanks to Vanaha Education and Innovation Lab. I hope they will again meet us. Thank you for giving us such an eloquent speech of your thoughts provoking us much. I would like to extend my heartfelt thanks to all the participants who are present to here for webinar. Present to here of webinars, and thanks for this webinar, and also thank you for coordinators, and thank you to all of you. Thank you, sir. Thank you so much. Thank you, sir.